फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल सिंपल क्रिएटिविटी बाइलिमा। तो फ्रेंड्स एबे टाइम आसिकी हे गलानी सखाड़ 5:45 पाखापाखि हो गलानी माने जस्ट भोर भोर। तो एबे हम मैंने रेडी हो सारी बाहर की जाऊँ भुवनेश्वर। तो चलतु मो रास्तार आपण सहित कथा हो आहरी जल्दी हमको बाहर बट ऑलरेडी लेट हो सारूँ। तो मो रास्तार आपण सहित मिली तो फ्रेंड्स देखिपे पूरा सकाल हो गला पूरा खरा आम सूर्य भी बाहरी सारे। तो ये ओह्लैचु आम मु ड्राइव करी कि बाट ए तो चलते आप सहित सेयार कर सेयार करें।
फ्रेंड्स एबे आमे तेल भरिबा पई पेट्रोल पंप रे ओल्लीछु मते प्रबल जोर भोक हेलानी एबे टाइम आसिकी हे गलानी 7:30 पाखा पाखी आ ना गतकाली एक्चुअली चूड़ा संतोला हेतिला मु ताकू अल्प टिके रख देथली मु कहली सकाळु खाई की बाहरी भी बोली तो सेथिरे एक्चुअली मोर पेट भरलानी। तो फ्रेंड्स से देखु आम मैंने शेरकोट रे ओल्लैचु ब्रेकफास्ट तो मु इडली खाऊची और मुझे बहुत थर देखी भी आगरू कि गोटे दुकानटा अच्छी जोटि कि आम मैंने प्राय तो माने आसला बेले ब्रेकफास्ट टाइम रे पशिकी जाऊ एंड से दुकानटा मुझे देखा देखु तो माँ तारिणी स्वीट्स तो ये मु खाइबी। तो फ्रेंड्स एबे हमें माने पहाड़ रे अच्छु मिठा नवापाई देखते पहाड़ रसगोला लिखाई देखी पारे आपण मैंने ये देखो सब जगह एमती मिठा दुकान तो मु तो रास्ता रे पूरा सोई पड़ी थी एबे ही मोर निद माने भांगिला टिके आगरू हजबैंड कहले कहले उठ आ पहुंची गलुनी। एबे घरे आसिकी पहुँची सारी घर कंडीशन आम जमती माने छाड़ी देलु पूरा सेमती अच्छी बस फ्लोर गुड़ा खाली पछ लगेबार अच्छी से काम बट एबे आम मैंने बाहर की जीवु गोटे जगह तो से लगी एबे तो करार नहीं आसला परे करूँ तो चलतु फ्रेंड्स बोधे वीडियोटा मतलब लगे बहुत लंग भी हो गला या पर नेक्स्ट जी सब वीडियो शूट करी से सब तो अपलोड करी तो आज वीडियोटा मुझे माने ब्लॉगटा एंड कर दूसरी मिशुची आप सहित गोटे नुआ ब्लॉग रे।